डाफे होटल का प्यारा सा ये डीओजी साहब कुत्ता, बहुत ही सुंदर, अति सुंदर, वफादार। होटल डाफे भैरहवा, जिला रूपंदेही, नेपाल। देख सकती हैं हमारे बीच नायिका प्रिया जी भी मौजूद हैं, हमलाल प्रसाद जी मौजूद हैं, नायिका ममता जी मौजूद हैं। जितने बड़े लोग हैं उन्हें गाय से प्यार हो या नहीं हो, उन्हें कुत्तों से प्यार ज़रूर होता है। बड़े लोगों की पहचान। आप देखते रहें हमारे यूट्यूब चैनल खोजबीन लाइव टीवी के माध्यम से लगातार जानकारियाँ दी जाती है आपको। हमारे बीच गायक वारिस राजा भी मौजूद हैं, नायिका ममता जी मौजूद हैं। नहीं